यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज मैं आपके लिए वीडियो लाई हूँ। बच्चों का सीना ख़राब होता है, बच्चों को खांसी हो जाती है, एक एक 2-2 हफ़्ता 3-3 हफ़्ते बच्चों की खांसी नहीं जाती, तो उसके लिए कुछ सिरप हैं जो कि आप बच्चों को दे सकते हैं। और इसमें है टीडे सिरप, आप बच्चों को दे सकते हैं। ये है स्नीजिंग, रनी नोज़, वाटरी आइज़ और रिलीव रैशेस एंड इचिंग। तो बेसिकली ये सिरप है। अब बच्चों का जो सीना ख़राब हो जाता है, बच्चों के जो म्यूकस हो जाता है बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए सिरप बहुत अच्छा है। और बलगम बहुत ज़्यादा हो जाता है बच्चों को, तो ये सिरप उसके लिए बहुत अच्छा है, एंटी एलर्जिक है, तो ये आप बच्चों को दे सकते हैं। दूसरा है कोफर्ट सिरप। ये खांसी से आराम के लिए है और बेसिकली ये बलगम को पतला करके निकाल देता है। बच्चों को मोशन के ज़रिए भी बलगम निकल सकता है और सांस लेने में भी मदद करता है ये। सो टीडे सिरप भी बहुत अच्छा है, ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है, आप बच्चों को दे सकते हैं। और बेबीनॉल सिरप बेसिकली खुश्क खांसी के लिए बना गया है और ये वुडवर्ड्स का है, तो अच्छा है और ये आप बच्चों को दे सकते हैं। बच्चों की खांसी किस किस्म की है ये आप उसके बाद दे सकते हैं। और चेस्ट रब है ये हमारे पास, और ये आप बच्चों के सीने पे लगाएं। बेबी चेस्ट रब होता है, 1 साल तक के बच्चों को ये आप यूज़ करा सकते हैं। तो आप बड़ों वाला ना लगाएं क्योंकि उसमें हार्ड केमिकल्स होती हैं, तो आप बच्चों को ये लगाएं वुडवर्ड्स का बेबी चेस्ट रब। और इससे दर्द का भी एहसास नहीं होगा क्योंकि बच्चों को खांस खांस के सीना बहुत ज़्यादा जकड़ जाता है और बच्चे थक जाते हैं खांस खांस के, तो आप ये दे सकते हैं। और बाकी घरेलू टोटके भी बहुत सारे हैं, जैसे कि आप जायफल दे सकते हैं। जायफल आप दे सकते हैं बच्चों को। ये इस तरीके से दिखती है, बीच में से आप तोड़ के और इसको हल्का सा गीला करके आप सिल पे या फिर सिलबट्टे पे घिस के इसका जो अर्क निकलेगा उसको आप जो है वो बच्चों को 1 चम्मच दूध में मिला के दे सकते हैं क्योंकि ये गर्म होता है और खांसी को ख़त्म करता है। सो आप ये दे सकते हैं, ठीक है। और इसमें कोई नुकसान नहीं है क्योंकि ये घरेलू है, तो इसमें कोई नुकसान नहीं है। बाकी आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही बच्चों को चीज़ें दें। बच्चों को खांसी का सिरप पिला के आप पैनाडोल भी दे सकते हैं। 1 ड्रॉप आप पैनाडोल देना, बच्चों को सुकून की नींद आती है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सो मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।